أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم viewers you are watching Nadeem Shaukat TV thanks for watching my channel if you are new on my channel please subscribe it and press the bell icon button for new updates jazakallah viewers today I will talk about how to calculate a sample size You know, it's also very important topic after selection a topic for a good research that how should be our sample size for a good research. Inshallah, after this video, you will understand what is sample size, what are the important terms related to sample size, how to calculate sample size if a population is known, and how to calculate sample size if the population is unknown. Sample size. Sample size is a group of subjects that are selected from the general population and is considered a representative of the real population for the specific study. जो population है वो basically as हमारे पास whole है जो भी हम चीज study करने जा रहे हैं जिस target का population के ऊपर study करने जा रहे हैं तो जो a set of people which are relevant to Some characteristics of interest is known as population. उसका subset जो होगा वो होगा sample. Important terms related to sample size: margin of error, confidence interval, standard deviation. Margin of error is about a degree of uncertainty in statistics. How much error will you allow? The margin of error tells us how much higher or lower than the true value will be. Will let our sample mean fall. In articles, you usually see a plus minus 5% or plus minus 3% margin of error. Confidence interval is usually set of 90%, 95% or 99%. It tells us how confident we are that if the study was repeated again and again, we would get the same results. If confidence level is 95%, we would get the same results in 95% of the cases. Standard deviation. Standard deviation tells us the variation in the data from our sample. Simply, मैं इसको summarize करता हूँ कि margin जब भी आप data लेते हैं, let's suppose 100% है, तो उसका confidence interval होगा 95%. मतलब आप 95% confident हैं कि मतलब आपका data अगर again किसी research में भी आप use करते हैं, तो इसके results जो होंगे वो reliable होंगे. तो वो आपका कॉन्फिडेंस इंटरवल उसमें 5% जो है वो चांसेस ऑफ एरर है जिसको हम मार्जिन ऑफ एरर कहते हैं कि मतलब इतना प्लस माइनस 5% और प्लस माइनस 3% ये आपकी मर्जी है कि मतलब आप कितना उसको मार्जिन ऑफ एरर कर रहे हैं तो वो कितना मतलब ये डेविएट कर सकता है इतना प्लस भी हो सकता है इससे माइनस भी हो सकता है और जो स्टैंडर्ड डेविएशन है ये बताता है कि मतलब अपना का डाटा जो है वो कितना डेविएट कर रहा है पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है How to calculate sample size if population is known? There are few methods, there are few strategies through which we calculate our sample size if population is known. These are first, the minimum sample size is 100. Second, a good maximum sample size is usually 10% if it does not exceed 1000. Choose a number between minimum and maximum depending on the situation. Fourth, ready-made tables. Five, computer softwares. Six, use of formulas. अब हम देखते हैं इनको. First, the minimum sample is 100. Most statisticians agree that the minimum sample size to get any kind of meaningful results is 100. If your population is less than 100, then you really need to survey all of them. बहुत सारे स्टैटिस्टिशियन और रिसर्चर्स का ख्याल है कि अगर हमारे पास 100 के करीब सैंपल होगा तो इट विल बी सफिशिएंट टू जनरलाइज इट टू द होल पॉपुलेशन तो अगर हमारे पास सैंपल है 100 से कम है तो डेफिनेटली फिर हमें तमाम लोगों का सर्विस देना पड़ेगा सेकंड अ गुड मैक्सिमम सैंपल साइज इज यूजली 10% इफ इट डज नॉट एक्सीड 1000 A good maximum sample size is usually around 10% of the population. If this does not exceed 1000, for example, in a population of 5000, 10% would be 500. In a population of 200,000,
10% would be 20,000. This exceed 1,000, so in this case the maximum would be 1,000. बाज़ रिसर्चर्स बाज़ स्टैटिस्टिशियन का ये ख्याल है, उनकी ये रिसर्चर्स हैं, उनकी ये फाइंडिंग्स हैं कि मतलब हमारे पास अगर 1,000 मैक्सिमम होना चाहिए सैम्पल साइज, ठीक है. अगर लेट्स सपोज आपके पास 1,000 से भी ज़्यादा आ रहा है तो उसके ज़रूरी नहीं है कि मतलब आप वो सारा के सारा सैम्पल लें. आपके पास अगर जस्ट 1,000 तक आ रहा है तो इट्स शुड बी वैलिड और इट शुड बी इनफ फॉर योर रिसर्च स्टडी. थर्ड, चूज अ नंबर बिटवीन द मिनिमम एंड मैक्सिमम डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन. सपोज दैट यू वॉन्ट टू सर्वे स्टूडेंट्स एट अ स्कूल विच हैज 6,000 पीपल इनरोल्ड. द मिनिमम सैम्पल शुड बी 100, द मैक्सिमम शुड बी 600, विच वुड गिव यू एन एक्यूरेट आइडिया अबाउट द ओपिनियन. मतलब आप उसको मिनिमम ले सकते हैं, मिनिमम लेट्स सपोज अगर आपके पास 6,000 स्टूडेंट है तो आप उसका मिनिमम 100 ले सकते हैं और मैक्सिमम उसकी 600 ले सकते हैं. तो किस किस सूरतों में हम मिनिमम ले सकते हैं और किन सूरतों में हम इसका मैक्सिमम लेंगे, तो आइए हम उसकी तरफ देख लेते हैं. मिनिमम हम किन सूरतों में उसकी मैक्सिमम लिमिट लेंगे, मिनिमम सैम्पल साइज लेंगे, वो यह है यू हैव लिमिटेड टाइम एंड मनी. अगर आपके पास लिमिटेड टाइम एंड मनी है तो आप मिनिमम लेंगे. यू ओनली नीड अ रफ एस्टिमेट ऑफ द रिजल्ट. अगर आपने रफ सा एस्टिमेट लगाना है अबाउट योर रिसर्च अबाउट द पीपल ओपिनियन, तो फिर भी आप मिनिमम सैंपल ले सकते हैं. यू थिंक मोस्ट पीपल गिव सिमिलर. जब आपको महसूस हो रहा है कि मतलब मोस्टली लोगों के सेम रिजल्ट्स हैं, सेम आंसर्स हैं, सेम रिस्पॉन्सेज हैं, तो फिर भी आप मिनिमम सैंपल ले सकते हैं. और यूजुअली इन स्टूडेंट लाइफ में भी हम मिनिमम सैंपल लेते हैं क्योंकि इसकी वजह यह है कि हमारे पास एक तो टाइम की प्रॉब्लम होता है, दूसरे नंबर पर फाइनेंशियल प्रॉब्लम होता है, मनी का प्रॉब्लम होता है, और थर्ड नंबर पर हमारे पास रिसोर्सेज लैक ऑफ रिसोर्सेज होते हैं, मतलब बिना फिर रिसोर्सेज नहीं है. तो डेफिनेटली हम तीनों चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए मिनिमम सैंपल लेते हैं. सेकंड, चूज ए नंबर क्लोजर टू द, अगर मैक्सिमम लिमिट कब लेंगे. यू हैव द टाइम एंड मनी टू डू इट. आपके पास पैसा भी है और आपके पास मैक्सिमम टाइम भी है, तो डेफिनेटली आप फिर मैक्सिमम सैंपल लें. इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू गेट एक्यूरेट रिजल्ट. जब आपको मोर रिफाइंड रिजल्ट चाहिए, मोर एक्यूरेट रिजल्ट चाहिए होंगे, तो फिर भी आप मैक्सिमम लेंगे. यू प्लान टू डिवाइड द सैम्पल इनटू डिफरेंट ग्रुप्स ड्यूरिंग द एनालिसिस. मतलब आपको लग रहा है कि अपना आपने जो सैम्पल लिया है उसको आपके लिए डिफरेंट कैटेगराइजेशन करनी है, लाइक उसको मैरिटल स्टेटस बताना है, उसका सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस बताना है, उसका जेंडर बताना है, उसकी एजुकेशन बतानी है, उसका सोशल बैकग्राउंड बताना है, उसका रेजिडेंशियल स्टेटस बताना है, उसका फैमिली स्टेटस बताना है, तो फिर भी आप मैक्सिमम सैम्पल लेंगे. यू थिंक पीपल आर लाइकली टू गिव डिफरेंट आंसर्स. जब आपको लग रहा है कि लोग डिफरेंट आंसर्स, डेफिनेटली जब आप लार्ज पूल ऑफ डाटा लेंगे तो उन लोगों के इंडिविजुअल डिफरेंसेस की बिना पे डिफरेंट रिस्पॉन्सेज आएंगे, तो फिर भी आप मैक्सिमम सैंपल लेंगे. रेडीमेड टेबल्स इंटरनेट के ऊपर और बुक्स में आपको बहुत सारे इस तरह के टेबल्स मिल जाएंगे जिनमें बताया गया है कि अगर आपके पास पॉपुलेशन इतनी है तो आपके पास सैम्पल साइज इतना होना चाहिए. लाइक इन दिस टेबल अगर आप देखें तो अगर आपके पास 200 की पॉपुलेशन है तो आपका सैम्पल साइज, अगर आपका मार्जिन ऑफ एरर 3% है तो आपके पास मार्जिन ऑफ एरर इसके साथ आपके पास जो सैम्पल होना चाहिए वो 169% होना चाहिए. वो मतलब 169 आउट ऑफ 200 पॉपुलेशन आपका सैम्पल होना चाहिए 169. और इसी तरह अगर आपके पास 500 पॉपुलेशन है तो आपके पास 3% के साथ मार्जिन ऑफ एरर के साथ आप जो सैंपल साइज होना चाहिए वो होना चाहिए 341% एंड सो ऑन. 5, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर. इंटरनेट के ऊपर और इस तरह के बहुत सारे कंप्यूटर सॉफ्टवेयर भी यूज किए जाते हैं सैंपल को सिलेक्ट करने के लिए, सैंपल को कैलकुलेट करने के लिए. इनमें दो मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं जो ज़्यादा कॉमनली यूज होते हैं, वो हैं द सर्विस सिस्टम एंड सर्विस मॉन्गी. इनमें जस्ट आप वैल्यूज पुट करते हैं और आपको ये अब ऑटोमेटिकली बता देते हैं कि मतलब आपके जो सैम्पल साइज वो है वो इतना होना चाहिए. इसमें जस्ट आप उसकी कॉन्फिडेंस इंटरवल डालते हैं, उसका मार्जिन ऑफ एरर डालते हैं, तो ये आपको बता देते हैं कि मतलब आपका सैम्पल साइज इतना होना चाहिए. हाउ टू कैलकुलेट सैम्पल साइज इफ पॉपुलेशन इज अननोन. तो पीछे तो जितना भी हमने पढ़ा
उनमें हमें पॉपुलेशन मोस्टली नोन है. अगर हमारे पास पॉपुलेशन अननोन है तो हम विद द हेल्प ऑफ दिस फॉर्मूला वी कैन कैलकुलेट सैम्पल साइज. लेट्स से ये फॉर्मूला है जी वैल्यू स्क्वायर मल्टीप्लाई बाय स्टैंडर्ड डेविएशन इन ब्रैकेट 1 माइनस स्टैंडर्ड डेविएशन डिवाइडेड बाय मार्जिन ऑफ एरर स्क्वायर इज इक्वल टू एन. ये हमारे पास कॉन्फिडेंस इंटरवल है. अगर हमारे पास 90% कॉन्फिडेंस इंटरवल होगा तो हमारी जी वैल्यू 1.645 होगी. अगर हमारे पास 95% कॉन्फिडेंस इंटरवल है तो 1.96 जी वैल्यू होगी. और अगर हमारे पास कॉन्फिडेंस इंटरवल है 99% तो हमारी जी वैल्यू जो होगी वो 2.58 होगी. तो लेट्स देखते हैं. मतलब जी वैल्यू है 1.956 स्क्वायर. मतलब हमने जो लिया है कॉन्फिडेंशियल इंटरवल 95% लिया है तो मल्टीप्लाई बाय 0.5 1 माइनस 0.5 डिवाइडेड बाय 0.05. मतलब हमने जो मार्जिन ऑफ एरर लिया है वो 5% लिया है. आप इसको कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं. आपको इसको 4% भी ले सकते हैं, 3% भी ले सकते हैं, 2% भी ले सकते हैं अकॉर्डिंग टू योर चॉइस एंड अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट ऑफ योर रिसर्च स्टडी. तो ये भी आप कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं. इधर मैंने इसको 95% रखा है तो मतलब आप इसको 90 के ऊपर भी ले सकते हैं, 99 के ऊपर. तो हमारे पास ये आंसर आ जाएगा 384.16. तो हमने इसको सम अप करके 385. ये भी हमें एक तरीका प्रोवाइड करता है. थ्रू दिस फॉर्मूला यू कैन इजीली कैलकुलेट सैंपल साइज. थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो. अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसको कमेंट लाइक एंड शेयर करें. और अगर हमारे चैनल पे आप न्यू हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि इस तरह के मज़ीद इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप तक पहुंच सकें. जज़ाकअल्लाह.